हेलो दोस्तों। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटी कंप्यूटर स्टोर में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बिल्ड करेंगे एक गेमिंग पीसी। तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज हम जो गेमिंग पीसी बिल्ड करने वाले हैं वो है इंटेल की साइड से। तो दोस्तों अभी तक हमने जितने भी गेमिंग पीसी बिल्ड किए हैं या पीसी बिल्ड किए हैं वो सारे के सारे हमने एमडी राइजन की तरफ से बिल्ड किए हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं वो कौन सा है, कौन सा हम प्रोसेसर बिल्ड में इस्तेमाल कर रहे हैं, कौन सा ग्राफिक्स कार्ड हम इस बिल्ड में इस्तेमाल कर रहा है। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि जो पार्ट्स हम इस बिल्ड में इस्तेमाल कर रहे हैं उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या रहेंगी, फीचर्स क्या रहेंगी और उनके प्राइस क्या रहेंगी। और हम इस पीसी को असेंबल करके भी देखेंगे, असेंबल करने के बाद इस पर कुछ गेम प्ले करके भी देखेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोसेसर की। तो जो प्रोसेसर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो इंटेल की तरफ से आने वाला 9 जनरेशन का कोर i5-9400F। तो दोस्तों ये वाला प्रोसेसर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों इस प्रोसेसर की जो बेसिक फ्रिक्वेंसी है वो है 2.90 गीगाहर्ट्ज एंड जो अप टू फ्रिक्वेंसी रहती है वो है 4.20 गीगाहर्ट्ज। और दोस्तों एक 6 कोर 6 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर रहता है एंड जो इसकी कैशे मेमोरी है वो इंटेल स्मार्ट कैशे मेमोरी रहती है जो कि है 9 MB। तो दोस्तों बहुत बढ़िया एक प्रोसेसर रहता है इंटेल की तरफ से, बहुत आसानी से आपकी हाई एंड गेमिंग और वीडियो एडिटिंग करा देगा। तो दोस्तों प्रोसेसर की जो कॉस्ट आती है वो है 14,000 रुपये में ये आपको प्रोसेसर मिल जाएगा। तो दोस्तों मदरबोर्ड की अगर हम बात करते हैं तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है आसूस की तरफ से आने वाला ROG Strix B365G गेमिंग। ये एक फुली गेमिंग मदरबोर्ड है। तो ये वाला मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों देखने में काफ़ी हेवी लगता है मदरबोर्ड, फुली एक गेमिंग मदरबोर्ड है ये। इसमें काफ़ी सारी हीटसिंक दी है, एक हीटसिंक यहाँ है, एक हीटसिंक यहाँ पर है। तो इसमें 4 रैम स्लॉट रहते हैं जो कि सपोर्ट करते हैं 64 GB तक। 2 ग्राफिक्स के स्लॉट इसमें आपको मिलते हैं, M2 SSD वाला एक स्लॉट मिलता है और जो इसकी बैक प्लेट है वो इसमें फिक्स रहती है। तो ये वाला मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है जो कि है आसूस का ROG Strix B365G गेमिंग। तो दोस्तों इस मदरबोर्ड की कॉस्ट जो है वो है 10,000 रुपये, 10,000 रुपीज़ में ये मदरबोर्ड आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो है HyperX Fury की 8+8 में 16 GB, 8+8 में 16 GB रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है जो कि सफिशियंट रहती है। 16 GB रैम काफ़ी रहती है गेमिंग के लिए और वीडियो एडिटिंग के लिए। तो दोस्तों सिंगल स्टिक की जो कॉस्ट है वो 3,800 रुपये, 3,800 में सिंगल स्टिक की 8 GB रैम आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक SSD। तो जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो है WD की ग्रीन 240 GB की M2 SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। तो दोस्तों SSD लगाने से हमारा सिस्टम बूस्टअप हो जाएगा, हमारे सिस्टम में काफ़ी अच्छी स्पीड मिलेगी स्ट्रीमिंग में और गेमिंग में। तो दोस्तों इस जो SSD की कॉस्ट है वो है 3,400 रुपये, 3,400 में SSD आपको अभी मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक हार्ड डिस्क। तो जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो है सीगेट की तरफ से आने वाली बरकुड़ा ग्रीन 7,200 RPM की 1,000 GB की 1 TB की हमने हार्ड डिस्क इस्तेमाल की, जो कि बहुत बढ़िया रहेगी, अच्छी स्पीड इसमें आएगी क्योंकि ये 7,200 RPM वाली हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। तो दोस्तों इस हार्ड डिस्क की जो कॉस्ट है वो अभी 3,200 रुपये, 3,200 में ये हार्ड डिस्क आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है पावर सप्लाई SMPS। तो जो SMPS हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला 700 वोट का 700 वोट का 80+ ब्रॉन्ज में मॉड्यूलर ये वाला SMPS हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है जो कि ये है। तो दोस्तों बहुत बढ़िया है, इस बिल्ड के लिए सफिशियंट रहेगा, साथ में 80+ ब्रॉन्ज भी है और एक मॉड्यूलर भी ये सप्लाई है। तो दोस्तों इसमें जो केबल्स है वो अनप्लग हो जाती हैं, आप अपने कंफर्ट के हिसाब से जितनी आपको रिक्वायरमेंट है उतनी केबल्स लगा सकते हैं और फ्यूचर में इसको बढ़ा भी सकते हैं। तो दोस्तों इस SMPS की जो कॉस्ट है वो है 5,400 रुपये, 5,400 में SMPS आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है कैबिनेट। तो जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है कॉर्सर की तरफ से आने वाला कार्बाइड सीरीज का 175R RGB। तो दोस्तों एक RGB कैबिनेट रहता है, साइड से पूरा ट्रांसपेरेंट रहता है और इसकी जो कॉस्ट है वो है 4,000 रुपीज़, 4,000 रुपये में कैबिनेट आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है इस बिल्ड का वो है ग्राफिक्स कार्ड। तो जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है जोटेक की तरफ से आने वाला RTX 2060 6 GB DDR6 मेमोरी वाला ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है जो कि बहुत एडवांस और हाई एंड ग्राफिक्स कार्ड रहता है और बहुत आसानी से अल्ट्रा सेटिंग में और हाई सेटिंग में आपकी गेमिंग और वीडियो एडिटिंग ये करा देता है। तो दोस्तों इस ग्राफिक्स कार्ड की जो कॉस्ट है वो है 28,500 रुपये, 28,500 में ग्राफिक्स कार्ड आपको मिल जाता है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया हमने कौन कौन से पार्ट्स का इस बिल्ड में इस्तेमाल किया, उनकी टेक्निकल डिटेल्स हमने देख लिए। तो आइए दोस्तों हम इस पीसी को असेंबल करते हैं। असेंबल करने के बाद ये कैसा दिख रहा है हम ये देखेंगे और हम इसकी परफॉर्मेंस भी चेक करेंगे और इस सीपीयू पे, इस पीसी पे हम कुछ गेम प्ले करके भी
Send you all to death! Trauma care required in sectors 2, Delta 1 through 5. Combat medic teams respond immediately. Arms at your disposal. Use them. That's crossing the line. My hand slipped. Let's be done with this riffraff. Never knew what. Use your eyes. Come closer. She can't focus. Why can't she focus? Take a closer look. Sakra. It's hellishly deep here.
Ay, Justin Wall. Got a solid angle! Buddy! Hurts, Jedi! Don't let up! Jedi is very acrobatic! I'm going to enjoy killing you! Suspect or suspects. One of your location. Illegal use of firearm. Units, all units, तो दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया, हमने इस पीसी को असेंबल कर लिया। असेंबल करने के बाद बहुत बढ़िया लग रहा है, डिसेंट लुक दे रहा है। तो दोस्तों हमने जो इस बिल्ड में कैबिनेट इस्तेमाल किया है वो कोई ज़्यादा आरजीबी वाला कैबिनेट इस्तेमाल नहीं किया, सिंपल सा एक डिसेंट कैबिनेट इस्तेमाल किया जिसमें एक सिंगल फैन रहता है और ये जो सिंगल फैन है वो आरजीबी रहता है। तो दोस्तों अगर आप चाहे तो कोई दूसरा कैबिनेट इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि जो कैबिनेट की चॉइस रहती है वो सबकी अलग अलग रहती है। कोई ज़्यादा आरजीबी वाला कैबिनेट इस्तेमाल करता है तो कोई सिंपल सा कैबिनेट इस्तेमाल करता है। तो दोस्तों जहाँ तक परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो बहुत बढ़िया चल रहा है ये पीसी। हमने इस पर गेमिंग करके देख ली है, अल्ट्रा सेटिंग में और हाई सेटिंग में इस पर आसानी से गेमिंग हो जा रही है और बहुत ही आसानी से इस पर वीडियो एडिटिंग भी हो जाएगी। तो अगर दोस्तों आप भी कोई पीसी बनाना चाहते हैं इंटेल का, तो आप सेम टू सेम ये वाला पीसी बिल्ड कर सकते हैं, जो कि बहुत परफेक्ट रहेगा और आसानी से आपकी वीडियो एडिटिंग एंड गेमिंग ये करा देगा।
तो दोस्तों अब बात करते हैं कॉस्ट की कि जो हमने कंपोनेंट इस बिल्ड में इस्तेमाल किए उनकी इंडिविजुअल कॉस्ट क्या रहेगी और जो टोटल CPU की कॉस्ट है वो कितनी होगी। तो दोस्तों प्रोसेसर की जो कॉस्ट है वो 14,000 रुपीज़ 14,000 में आपको प्रोसेसर मिल जाता है और जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 10,000 रुपीज़ 10,000 में आपको मदरबोर्ड मिल जाएगा। और जो रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसके सिंगल स्टिक 8 GB की कॉस्ट है 3,800 रुपीज़ 3,800 में आपको ये रैम मिल जाएगी। और जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है उसकी कॉस्ट है 3,400 रुपये 3,400 में आपको ये SSD मिल जाएगी। और जो हमने हार्ड डिस्क इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 3,200 रुपये 3,200 में आपको ये हार्ड डिस्क मिल जाएगी। और जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 4,000 रुपीज़ 4,000 में आपको कैबिनेट मिल जाएगा। और जो हमने पावर सप्लाई इस बिल्ड में इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट है 5,000 रुपीज़ 5,000 में आपको पावर सप्लाई मिल जाएगी। और जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 28,500 रुपये 28,500 में आपको ग्राफिक्स कार्ड मिल जाएगा। तो दोस्तों टोटल जो CPU की कॉस्ट है वो है 75,000 75,000 रुपये में बन के पूरा CPU कंप्लीट हुआ है। तो दोस्तों अगर आप भी कोई PC बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग PC, कोई वीडियो एडिटिंग PC या किसी भी तरह का आप कोई कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.ondorcomputer.com पर विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं जो कि लोकेटेड है लालघाटी स्क्वायर भोपाल पर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए या इसी तरह की वीडियोस और भी देखना चाहते हैं कंप्यूटर के बारे में तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।